जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर करवा। क्या करवा दो? सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर। बाकी ये रहा हमारा कंपनी वाला एग्जॉस्ट, थोड़ा सा गर्म है ये गाड़ी में इंस्टॉल करा था। सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अनदर डे अनदर व्लॉग। और गाइस यार आज का व्लॉग शूट हो रहा है पूरे 10 दिन बाद। और पिछले व्लॉग में आपने देखा होगा अपनी रेड बुल को इसने तोड़ दिया था और फिर वो पूरा व्लॉग बनाया था मैंने। तो कंपनी वालों ने कहा था कि 10-12 दिन में आएगा जो इसकी हेडलाइट है वो, तो कल वो आ गई थी, तो मैंने कल वो लगवा के आ गया। और अब वापस अपना जो भी डैमेज हुआ था वो रिकवर हो गया पूरा, और कुल खर्चा आया था 1300 रुपये का। और आज का जो व्लॉग है, इस व्लॉग का आपको काफ़ी टाइम से इंतज़ार होगा, क्योंकि काफ़ी लोग मुझे इंस्टा पे मैसेज कर रहे थे कि भाई रेड बुल पे कब एग्जॉस्ट लगेगा, रेड बुल में से कब आवाज़ आएगी उसके साइलेंसर से, ये वो सब। तो अभी फाइनली आज वो दिन आ चुका है। अभी अपनी रेड बुल को अपन लेकर जा रहे हैं एक शॉप पर। अपने यहाँ पे मॉडिफिकेशन वाले हैं नहीं ज़्यादा, तो बड़ी मुश्किल से एक अच्छी शॉप मिली है और वहीं से इस पे एग्जॉस्ट लगवा रहा हूँ आज मैं। तो देखते हैं कैसा क्या कितना क्या खर्चा आता है और कौन सा वाला लगवाते हैं, सारे चेंज कर करके देखेंगे। बाकी आपने बहुत सारी वीडियोज़ देखी होगी एग्जॉस्ट की, बट आज ये वाली वीडियो भी देख लेना। और बाकी अपन 1000 सब्सक्राइबर के बहुत पास में, तो फटाफट से जो भी बंदा नया देख रहा है, जो भी नया बंदा आया है अपने ब्लॉग चैनल पे, तो यार फटाफट सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। बाकी अभी निकलते हैं फटाफट से, पापा का टिफ़िन लेते हैं और पापा को शॉप पर देना है टिफ़िन, क्योंकि बाकी चलते हैं और लगवाते हैं एग्जॉस्ट। आज फाइनली एग्जॉस्ट लग जाएगा और फिर आएगा ना मज़ा भाई बाइक का। दो क्योंकि ऐसी बाइक हो आपके पास में और उसमें कोई एग्जॉस्ट ना लगा हो तो फिर बाइक में मज़ा आता है, बट इतना ज़्यादा नहीं आता। अभी और ज़्यादा मज़ा आएगा एग्जॉस्ट लगने के बाद में। तो बाकी अभी पापा का टिफ़िन है, इसको ले लेते हैं। बाकी मम्मी से भी मिल लेते हैं एक बार। मम्मी हमेशा काम करते हुए ही मिलते हैं अपन को। मम्मी अपने 1000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं बहुत जल्दी, फटाफट से एक बार बोल दो सबको कि 1000 सब्सक्राइबर करवा दो इस व्लॉग में के बाद में। प्लीज जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर करवा। क्या करवा दो? सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर्स। हाँ, जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर करवा दो। बोलो जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर करवा दो। हाँ, लाइक कमेंट शेयर कर दो। क्या? लाइक कमेंट शेयर कर दो। ठीक है। चलो तो गाइस, अभी मम्मी ने ही बोल दिया है, तो यार फटाफट से करवाई दो 1000 सब्सक्राइबर्स भी, और लाइक और कमेंट भी कर दो वीडियो पे। बाकी अभी चलते हैं और निकलते हैं सीधा शॉप पर, मिलते हैं आपको। इसको देखो ये कैसे सो रहा है और रात में ही हमको परेशान करता है। जैसे ही रात होती है, मतलब 12-1 बजती है, ये रोना स्टार्ट कर देता है और हमारी नींद खुल जाती है और ये दिन में सोता है। अभी इस वाली शॉप से अपना एग्जॉस्ट लगने वाला है, डैडी टॉयज, और ये खड़ी अपनी रेड बुल। बाकी अभी जस्ट जो यहाँ पर बंदा जो अपना एग्जॉस्ट लगवाएगा वो बैंड पैड लेने के लिए गया है बस स्टैंड। तो अभी इसको टाइम लगने वाला है, कम से कम आधा 1 घंटा तो लग जाएगा, क्योंकि बस स्टैंड यहाँ से काफ़ी दूर है। तो देखते हैं कितनी देर में वो आता है। बाकी इससे मिल लो गाइस, ये वापस आ चुका है। दिन भर फ़ोन में लगा रहा था, पता नहीं क्या करता है ऐसा फ़ोन में। ठीक है, तो अभी वो बंदा लेने गए बैंड पाइप, बाकी एग्जॉस्ट वगैरह इनके पास में यहीं पे पड़े हुए हैं। ये इधर लग रखे एग्जॉस्ट, और बाकी इनका जो स्टोर है वहाँ पे ऊपर वगैरह पड़े हुए हैं। तो ये चेंज कर करके दिखाते जाएंगे और अपन देखते जाएंगे कौन सा अच्छा लग रहा है। बाकी इधर देखो काफ़ी सारी एक्सेसरीज पड़ी है, ये वाइज़र और ये बाइक्स में यहाँ पर लगते हैं वो, और ये नीचे एग्जॉस्ट पड़े हैं। बाकी ये इंडिकेटर्स वगैरह, ये स्टिकर्स, ये खड़ी है हायोसेंग, अंदर एक और हायोसेंग, और ये निंजा। ये सिर्फ इकलौती एक ही दुकान है जो में जहाँ पे आपको सुपर बाइक्स दिखेगी, और मतलब इतनी सारी एसेसरीज एक साथ मिलेगी। वरना ऐसे तो और भी मॉडिफिकेशन वाले, मगर इतना अच्छी शॉप्स नहीं है। बट ये भी जब खुली थी ना तब काफ़ी बढ़िया थी, अभी तो पता नहीं, ठीक ठाक है यहाँ पर भी काम। अब कोई दुकान नहीं तो यहीं से लगवाना पड़ेगा। बाकी अभी तो वहीं खड़ी है अपनी बाइक। अभी थोड़ी देर वेट करते हैं बंदे का, फिर उसके बाद में वो जैसे बैंड पैड लेकर आएगा उसके बाद में आपको दिखाता हूँ कौन सा क्या एग्जॉस्ट है। और अपनी गाड़ी में लगेगा फुल सिस्टम एग्जॉस्ट, ऐसा साइलेंसर कट के नहीं, पूरा इंजन से कनेक्ट होगा बैंड पाइप, फिर लगेगा। इस अभी हमारे जो बैंड पाइप है वो आ चुके हैं, और हमारी बाइक को एग्जॉस्ट लगाने वाला है ये छोटू। क्या नाम है भाई आपका? अरे कैमरे से क्या शर्मा रहे हो यार, क्या नाम है आपका? लेखराज। अच्छा, कर दोगे गाड़ी सही बढ़िया? कितनी गाड़ी मॉडिफाई करी आपने अभी तक? लगा दी भाई। भाई तो बहुत शर्मा रहा है भाई, तुम भी शर्माते हो कैमरे से? भाई तो सभी शर्मा रहे हैं यार, मतलब ये दोनों है छोटे मगर इनका काम बहुत बड़ा है। अभी ये भाई खोलेगा अपनी गाड़ी और लगा देगा एग्जॉस्ट। बाकी ये बैंड पाइप है,
यही लेने गया था ये बंदा, बाकी देखते हैं अब क्या होता है। वैसे तो मेरे को तो ये जच रखा है ये वाला लगवाने का एक्रा एक, बट इसका एक बार साउंड सुनेंगे और बाकी भी एग्जॉस्ट पड़े हैं वहाँ पे। लग तो अच्छा है, ये देख गाड़ी से ही मैच हो जाएगा। बाकी मैंने तो ये सोच रखा है लगवाने का, बट इसका एक बार साउंड देखेंगे। साउंड अपन को चाहिए बेस वाला, ऐसा छपरी वाला नहीं चाहिए बड़ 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 बड़। क्यों छोटू, सही बात है ना, छपरी बनने से क्या मतलब। ये तो शर्मा रहा है भाई, ये तो भयंकर ही भाई, ये तो दोनों भयंकर शर्मा रहे हैं कैमरे से। बाकी कोई नहीं, अभी खुल रही है अपनी गाड़ी और ये साइलेंसर हटेगा और अलग अलग साइलेंसर लगा के चेक करते हैं किसकी साउंड ज़्यादा अच्छी आएगी, वही लगवा लेंगे। वैसे तो बाइक खुल चुकी है और इसका ये पैनल नहीं खुलेगा, सिर्फ ये चीज़ हट गई और यहीं से सीधा बैंड पाइप कनेक्ट होगा इधर से और पूरा एग्जॉस्ट निकल जाएगा। अभी लग रहा है बैंड पाइप का फर्स्ट वाला हिस्सा, उसके बाद में लगेगा इसका सेकंड ये पड़ा। और बाकी ये रहा हमारा कंपनी वाला एग्जॉस्ट, थोड़ा सा गर्म है ये भाई, भारी है तो बहुत ज़्यादा। 5-10 किलो का, 5 किलो का तो होगा यार जिस हिसाब से लग रहा है। 5 किलो का तो है ना। वह छोटू दादा बहुत ज़बरदस्त है यार। इस अभी बैंड पाइप पूरा लग गया है, अभी ये एक्रा पॉइंट वाला लगा के देख रहे हैं क्या होता है सिस्टम। यही बढ़िया है भाई, परफेक्ट है, परफेक्ट है बिल्कुल। तो गाइस वैसे तो ये मैंने तो डन कर दिया है, बाकी अभी दूसरा साउंड सुनते हैं। SC प्रोजेक्ट लो पकड़ना भैया, गरम तो नहीं। लो भाई, इसकी तो तगड़ी आ रही है। इसकी तो गाइस तो पूरा खाली है अंदर से, कोका है पूरा। हाँ बैक फायर भी मार रहा है तो यार। गाड़ी में इंस्टॉल करा था। इसकी आवाज में बेस है, उसमें एक्स्ट्रा वो एक्सटी है ना, वो फट रहा है। हाँ वो तो है। इसमें आवाज बेस है, इसकी आवाज लगेगा राइट आ रही है थोड़ा बहुत। बहुत ज़्यादा लाउड है मगर यार, ये लाउड बहुत ज़्यादा है। ये थोड़ा क्या परफेक्ट है। डीबी किलर के दाना ही है, पकड़ के रखिए इसको, कम पूरा जाएगा। अब वो दिखा छोटा पैकेट बड़ा दवा का। सारी कैटेगरी देख। मेरी गाड़ी होती ना तो दोनों में से एक लगवा डालता। तू पकड़ ला मेरा, ये भी मस्त है। बहुत ज़्यादा लाउड है यार, अगर ये लो बैक फायर भी देगा। इस वाले के बाद दोनों तक है। कोई शिफ्टर है इसमें? हाँ। जब गियर शिफ्ट करोगे ना फ्लेम जोड़ेगा ये। मगर यार काफ़ी ज़्यादा लाउड है, अगर मार्केट वगैरह में जाएंगे रेट भी नहीं है इसके पीछे गाड़ी में। ये मेन दिक्कत यही बढ़िया लग रहा है मेरे को तो, ये वाला। तो गाइस यार अभी इसमें से हट रहा है डीबी किलर। यूं खड़ा करके खोल, ये गिर जाएगा बोल्ट इसमें। यूं करके खोल। अब ये है, अब इसकी आवाज़ बिना डीबी कलर के सुनना। अरे सी पकड़ ले, पकड़ गब्बू ला चला। जब है ना आपको मूड हो ना डीबी किलर डालो, लाउड चाहिए तो जब नीचे है कितना फर्क पड़ जाएगा डीबी किलर से। वो धीरे हो गया, 20 या 30% फर्क पड़ रहा है साउंड पे। बहुत काम का डीबी किलर वाला तो। नहीं ये वाला परफेक्ट है, ये डन है। ज़्यादा लाउड भी नहीं है और किसी को कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो गाइस अभी फिटिंग चल रही है एग्जॉस्ट की और ये वाला एग्जॉस्ट हमने फाइनल कर दिया, एक्राबोइक का है। बाकी इन्होंने बहुत सारे एग्जॉस्ट सुनाए थे हमको, ये सारे ये सब इधर से निकाल के, बट उन सब की आवाज़ है ना थी तो अच्छी, बट बहुत ज़्यादा लाउड थी तो जवानी। ये वाला बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि यार इतना लाउड अपन को चाहिए भी नहीं, अपन को सिर्फ थोड़ा बेसी साउंड चाहिए, वो इसमें मिल रहा है अपन को। और अगर जिस दिन लाउड आवाज़ चाहिए होगी तो अपन इसका डीबी किलर हटा देंगे तो और भी ज़्यादा तेज़ रहेगी आवाज़। बाकी अभी इसकी फिटिंग चल रही है और ये पूरा यहाँ से चेंज हुआ है, इधर से लेके पूरा ये पाइप और ये ऊपर। तो गाइस ये तो हो चुका है सेट और अभी फिटिंग हो रही है, देन उसके बाद में चलते हैं और घर पे ये पुराना वाला साइलेंसर रखते हैं, देन उसके बाद में वॉश वगैरह करवाएंगे गाड़ी को। और मेरे को ये इंडिकेटर्स भी चेंज करवाने क्योंकि इसके अंदर देखो पानी भर गया,
पता नहीं वॉश वगैरह हुई तो पानी भर गया इसके अंदर, तो इस वजह से उसकी लाइट बिल्कुल कम हो गई है। तो अभी करवाते हैं इसको भी, इंडिकेटर वगैरह चेंज करवाते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं क्या सीन होता है। तो भाई अभी ये वाले इंडिकेटर्स हमने लगवा लिए हैं और एग्जॉस्ट भी चेंज हो चुका है। बाकी भाई ये भले से दिखने में छोटा है बट ये काम बड़े वाले करता है। और ये इसकी पूरे यहाँ के इस एरिया के कौन हो तुम? बच्चा पार्टी। इस एरिया के डॉन है भाई ये सब। अभी चल रहा है अपने गाड़ी का काम में, थोड़ी देर के अंदर बस अपनी गाड़ी पूरी रेडी हो जाएगी, देन उसके बाद में चलते हैं और गाड़ी वॉश कराते हैं। उसके बाद में पहले आप लोगों को इसकी आवाज़ सुनाएंगे, ठीक है? ये दोनों तो वॉशर मारा, ये और ये तो एक आ ही नहीं रहे वीडियो में। अभी बाइक तो पूरी रेडी हो चुकी है, एग्जॉस्ट भी लग चुका है और यार लुक देखो भाई कितना सेक्सी आ रहा है। बाकी मैंने इंडिकेटर्स भी चेंज करवा लिए हैं, तो अभी एक टेस्ट ड्राइव लेकर आते हैं और इसका साउंड चेक करते हैं कैसा आ रहा है। भाई थैंक यू सो मच, आपने मेरी गाड़ी में वो लगा दिया एग्जॉस्ट, हाथ मिलाओ। और इसने भी मेरी बहुत हेल्प करी है। बाकी ये इनका पूरा ग्रुप है। क्या मेरा ब्लॉग देख लेना, सब सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस अभी फिलहाल पहुंच चुके हैं घर पे और अभी इस वाले एग्जॉस्ट को रखते हैं। बाकी गाड़ी की आवाज़ सच में एक नंबर। गेट बंद कर। गाड़ी की आवाज़ तो सच में भाई बवाल हो गई है, कुछ भी कहो। अब आएगा रिएक्शन वीडियो बनाने का तो मज़ा, देखते हैं क्या होता है सीन। बाकी अभी ये रखते हैं और गाड़ी वॉश कराने चलते हैं। जब हमारी चल रही स्टिंग और अभी हमारी गाड़ी के अंदर लगेगा 1 घंटा मैक्सिमम, तो इस वजह से फिर हम भूख भी लग रही थी सुबह से, तो अभी स्टिंग वगैरह पीते हैं और वाइट पास्ता ऑर्डर कर दिया है, वो खाते पीते हैं और फिर गाड़ी वॉश करा के अपन को चलना मार्केट, मोबाइल होल्डर तो उसके जाना पड़ेगा मार्केट। सो हे गाइस गुड मॉर्निंग, ये है नेक्स्ट डे। और कल आपने देखा था हम कैफे में स्टिंग पी रहे थे और उसके बाद में मैंने ब्लॉग कराई नहीं क्योंकि उसके बाद में मुझे काम आ गया था, तो मैं फिर काम से चल गया था, तो गाड़ी भी वॉश नहीं कराई। तो अभी फिलहाल टाइम हो रहा है सुबह के 10:30 बजने वाले हैं, तो अभी चलते हैं अपनी रेड बुल को लेकर और वॉश कराते हैं बढ़िया से, और आपको उसका साउंड भी चेक कराते हैं। अभी अपनी बाइक वॉश हो रही है और अभी इसके अंदर मेन स्टैंड लग रहा है। बाकी ये लुक देखो गाड़ी का कितना सेक्सी लग रहा है यहाँ से। अभी मैंने इनको यहाँ पे पहले ना वॉश सरफ से करते थे, मैंने इनको भी शैम्पू ला के दिया है, तो अभी शैम्पू से अच्छे से वॉश हो जाएगी और चमक जाएगी गाड़ी। बाकी फिर इसका एक सिनेमेटिक बनाएंगे तगड़ा सा। अभी मेन स्टैंड लगा रहे हैं भैया इसके, इसमें कंपनी मेन स्टैंड नहीं देती बट अब एक्सटर्नल बाहर से लेके लगवा सकते हैं। बाइक तो अपनी हो चुकी है पूरी रेडी और धुलने के बाद कितनी अब चमकदार हो गई है, ये मस्त चमक रही है। अभी एक खाली रोड पे चलते हैं और इसका मैं आपको एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ, कितना शानदार आएगा ना आवाज़, मज़ा आ जाएगा। बाकी अपने पास ये वाला एग्जॉस्ट है एक्राबोविक और पूरा फुल सिस्टम। गाइस अभी इसको साउंड चेक कराता हूँ मैं आपको, करना है स्टार्ट। लग रखा है ये डीबी किलर, अगर ये हटा दूंगा ना तो इससे और भी ज़्यादा तेज़ साउंड आएगी, बट अपन को इतनी तेज़ चाहिए नहीं, बट जो भी है बेस्ट है। अभी चलते घर और घर चल के तैयार होते दैन निकलते, थोड़ा काम वगैरह है, फिर बता दो आइए सीन हो जाता है। सो गाइस अभी पहुंच चुके हैं सीधा घर पर और अभी टाइम हो रहा है 11:43। तो अभी मैंने पूरा व्लॉग एडिट कर लिया है, सिर्फ एंड करना रह गया था, तो अभी मैं एंड करने वाला हूँ इस व्लॉग को यहीं पर ही। और आपने इस व्लॉग में पूरा देखा होगा कि अपन ने अपनी बाइक के अंदर कौन सा एग्जॉस्ट लगवाया है। अपनी रेड बुल में से अब जो आवाज़ आ रही है ना वो इतनी बवाल है, मतलब इतनी सेक्सी आवाज़ आ रही है ना, प्यारी सी, मतलब मुझे तो प्यार हो गया भाई उसकी आवाज़ से भी। और आई होप आपको एग्जॉस्ट अच्छा लगा होगा और जो उसके एग्जॉस्ट से आवाज़ आ रही है वो भी। बाकी जो मेरे आसपास से बंदे ब्लॉग देखते हैं उनको रियल लाइफ में आवाज़ सुनने को मिल रही होगी, तो शायद वो जेन्युइनली बता सकते हैं कि ये आवाज़ कैसी लग रही है। बाकी अगर आप लोगों को भी अच्छे से इसकी आवाज़ सुननी ना तो हेडफोन्स वगैरह लगा के सुनना है एक बार। और मैंने आपको जो एग्जॉस्ट नोट सुनाया है वो डीबी किलर के साथ सुनाया है, और अगर मैं इसका डीबी किलर हटा दूंगा ना तो इसकी आवाज़ और भी ज़्यादा लाउड हो जाएगी, बट अपन को इतनी लाउड चाहिए नहीं यार,
बाकी जितना भी ये बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है और जितना मुझे चाहिए था उतना मिल गया है। बाकी आई होप आपको ये लोग पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब कर देना। और 1000 सब्सक्राइबर्स शायद आप ये व्लॉग देख रहे हो तो हो गए होंगे, अगर नहीं हुए होंगे तो यार सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा लेना। वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और वीडियो को शेयर करो जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि यार मज़ा आता है आप लोग जब वीडियो वगैरह शेयर करते हो, कमेंट वगैरह करते हो ना, तो ऐसे कमेंट वगैरह करते रहा करो। और अभी मैं और ज़्यादा अच्छे अच्छे व्लॉग्स लेकर आने वाला हूँ, तो जल्दी मिलेंगे एक और नए व्लॉग में। और जब तक आप सभी को मेरी तरफ से बहुत सारा प्यार, क्योंकि यार अपन पूरा 1000 लोगों की फैमिली बन चुकी है, अपनी 1K सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। पता है मुझे थोड़ा सा सफ़र बहुत ज़्यादा लंबा रहा है, क्योंकि मैं कंटिन्यू नहीं रह पा रहा हूँ अपने चैनल पर, इस वजह से, क्योंकि 500 करे, अब 1000 करे, अब अपन को करने 10,000 फटाफट से, ठीक है। तो आप सभी को मेरी तरफ से बहुत सारा प्यार, टेक केयर, जल्दी मिलेंगे एक और नए ब्लॉग में, बाय बाय।